दोस्तों, जब भी हम हाइड्रोजन गैस के अंदर आग लगाते हैं तो वो पॉप साउंड करके ब्लास्ट होता है। इसे आज हम प्रैक्टिकली करेंगे, लेकिन आप ऐसा कुछ भी घर पे ट्राई मत कीजिएगा। काफ़ी खतरनाक है, तो हम पूरी सेफ्टी के साथ करेंगे। इस ग्लास के अंदर सोडियम हाइड्रोक्साइड और एल्यूमिनियम का रिएक्शन हो रहा है। आप देख सकते हैं इसमें बन रहा है सोडियम एल्यूमिनेट, साथ ही साथ हाइड्रोजन गैस इस बलून के अंदर स्टोर हो रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ पे हाइड्रोजन गैस रिलीज हो रही है। हाइड्रोजन काफ़ी फ्लेमेबल होता है, इसकी डेंसिटी भी हवा से कम होती है, इसीलिए हवा में उड़ता है। ये काफ़ी गर्म हो गया, इसका मतलब एक्सोथर्मिक रिएक्शन है। तो थोड़ी देर वेट करते हैं जब तक कि ये बलून फूल नहीं जाता। तो हमारा हाइड्रोजन गैस बनके रेडी है, हम इसको निकालते हैं। इसकी डेंसिटी हवा से कम होती है, इसीलिए हवा में उड़ेगा। आप देख सकते हैं। तो कमरे के बाहर चलते हैं और इसमें आग लगाते हैं। ऐसे प्रैक्टिकली पढ़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।